वेलकम टू आपका अपना चैनल E24 प्रैंक। तो गाइस आज का प्रैंक बहुत ही खतरनाक हुआ है क्योंकि मैं गया था बाहर और कंटेंट एक ही है तो गाइस, लेकिन वो थोड़ा मज़ेदार टाइप का बनाया है तो आप लोग देखिए। मिलते हैं वीडियो के एंड में। हच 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 पिक्चर चालू करो बे। भाई आजा, कहाँ है भाई ते? हाँ भाई, दो लड़की कितना खूबसूरत भाई, क्या बताए देखो। हच हच बहन डर गई, बहन डर गई, बहन डर। हाँ भाई, बहुत खूबसूरत है लड़की भाई। इधर है, दोनों खूबसूरत है भाई, बहुत ही। मैम मैम मैम, वो उधर कैमरा लगा है, प्लीज हाई कर दीजिए। वो गार्डन पे आ गया भाई। हाँ हाँ हाँ। हच हच। हाँ, आ गया भाई, आ गया। एक लड़की को देखा तो हच हच। कैसा लगा मेरा मजाक? यहाँ बहुत सारा खूबसूरत लड़की है भाई। हच हच। Women. हाँ भाई, हाँ भाई, लड़की हंस रहा है भाई। सॉरी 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 सॉरी। हाँ भाई, तेरा एड्रेस किससे पूछी भाई? हाँ, ये वो दो खूबसूरत लड़की। हच हच। हाँ भाई, रात को भाई बहुत जुकाम हो गया था भाई। हाँ भाई, रात को भाई बहुत जुकाम हो गया था भाई। हच हच। हाँ, इधर उधर निकल जाता हूँ, सॉरी। हच। गजब बेइज्जती है। हाँ भाई, यहाँ बहुत सारा खूबसूरत लड़की है भाई। हच हच। बहन डर गई, बहन डर गई। हाँ भाई, हाँ भाई, क्या हंस रहा है भाई? हाँ, मजा आया। थैंक यू सो मच गाइस। वीडियो को पूरा एंड तक देखने के लिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।